Hello friends, welcome back to channel. Today's video we are going to install rim decal on my RR310 both the tires. I ordered these decals from AliExpress. If you guys want to buy, I will provide the link in description box. So without wasting time, let's start the unboxing of this small decal pack. So friends, let's start the unboxing. This will be the small unboxing. तो ये कुछ ऐसे लगते हैं रिम स्टिकर्स. ये टोटल 16 पीस है, 8-8 के दो स्ट्रिप्स हैं. सो ये टोटल 8 पीस है और ये टोटल 8 पीस है. दिस रिम्स आर सुटेबल फॉर आवर 70-18 इंच अलॉय व्हील, सो दैट मीन इट विल परफेक्टली फिट टू आवर अपाचे RR310. ऑल्सो दिज आर द रिफ्लेक्टिव रेडियम टाइप रिम्स डिकेल, सो इट विल गेट रिफ्लेक्टेड at night time too. Also I think red color will be perfectly match for our RR310, so I choose the red one. So now let me show you where we are going to exactly install the same. So yahan pe install ho jayenge ye total rim mein. Ek side pe yahan pe aur fir yahan pe, and then on front tire too, on both the side I will install this same. I think it will be going to match on this red sticker with the red color of decal, and then on this side too. Piche ke side ka to tire rotated ho jayega easily because of the paddock stand, but problem hai front tire ka because my paddock stand don't have support for the front tire, so thodi takleef hogi. Dekhte hain, kuch na kuch karke jugad to karna padega. So friends, aapko idea de deta hu. So ye aise stick hone wala hai RR310 ke tire ke upar. This is my Gixxer tire. Suzuki ने by default install करके दिया था on both the tires, up in front and both side too. कोई नहीं, we will install it manually on our Apache RR310. So let's start the process. So you can see this material, it gets reflected once the light flash on it. So on night time it will going to look awesome. एक रिमूव करके देख लेता हूँ कैसा है. सो लेट मी शो यू. एक स्ट्रिप तो यहाँ पे मैंने इंस्टॉल कर दी है बिकॉज ऑफ इट्स ओन कर्व शेप. ये परफेक्टली बैठ जाती है, थोड़ी बहुत आगे पीछे रहती है, इसलिए उसको बहुत जेंटली उसको इंस्टॉल करना पड़ता है. सो लेट्स इंस्टॉल द अनदर वन. मेक श्योर आपके हाथ टोटली क्लीन हो, इवन रिम टू. सो 50% इंस्टॉल हो चुका है टायर के ऊपर, आप देख सकते हो. मेक श्योर वन थिंग आई फॉरगॉट टू शो यू, बिकॉज बिफोर स्टार्टिंग दिस प्रोसीजर आई हैव क्लीन माय बोथ द अलॉय फ्रंट एंड रियर थ्रू वेट क्लॉथ. उससे उसके ऊपर जो डस्ट थी वो रिमूव हो गई. सो स्टिकर को स्टिक करने में बहुत आसानी हो जाएगी. सो मेक श्योर यू क्लीन बोथ योर अलॉय बिफोर स्टिकिंग इट. Let's install the third one. So friends, now you can see तीन स्ट्रिप्स हमने इंस्टॉल कर दी इस टायर के ऊपर, एक, ये सेकेंड और एक थर्ड. अभी जो गैप यहाँ पे है वो बहुत छोटा है, अब हमको इतनी स्ट्रिप्स यहाँ से कट करनी पड़ेगी. सो एक चीज़ यहाँ पे है, इट डजेंट डिपेंड ऑन योर अलॉय साइज. वो लोग एक्स्ट्रा साइज दे देते हैं आपको, आप अगर आपकी अलॉय की साइज बड़ी हो छोटी हो, यू कैन मैनेज इट विद इट, विच इज़ वेरी गुड. So friends, you can see this much is tape is extra, so we have to cut the same. So friends, one side of rim to complete ho chuki hai, aap dekh sakte ho. I'm sure it's looking cool to you guys too. So now let's start the procedure on that side of the rim. तो आप देख सकते हो एक साइड तो हो चुकी है. सो नाउ व्हाट आई विल डू, आई विल स्टार्ट द सेम प्रोसीजर ऑन दैट साइड एंड देन फ्रंट टायर टू. व्हाट आई विल डू, आई विल नॉट गोइंग टू शूट द सेम बिकॉज सेम प्रोसीजर है. वीडियो की लेंथ भी बड़ी हो जाने के बाद आप लोग बोर हो जाते हो. सो मिलते हैं ओवरऑल प्रोसेस कम्प्लीट होने के बाद. जस्ट फ्रंट साइड के इंस्टॉलेशन आपको दिखा देता हूँ. इट विल बी गोइंग टू बी अ पेनफुल बिकॉज द टायर इज नॉट गोइंग टू रोटेट इजिली. वन बार तो स्टिक हो गया. नाउ द पेनफुल पार्ट, व्हाट आई विल डू, आई विल रोटेट द टायर.
That's called Jugad. Finish. We can't use the same rear tire में जो बाकी रहा था वो सिर्फ यहाँ पे use नहीं होगी, हमको new वाली स्टेप ही पूरी use करनी पड़ेगी. So friends, this the Winley got installed on both the tires, front and rear, and both the sides too. Let me show you that. Now let's see the front tires. So friend, that's it in this video. The reason for making this video is ये चीज़ तो आप खुद जाके कोई भी स्टिकर वाले के पास जाके इंस्टॉल करा सकते हैं. But main purpose of making this video is why not do it by your own? That is my main motto. Because आप देख सकते हो इसकी कॉस्ट जो है मुझको अप्रोक्सीमेटली 65 रुपीज़ पड़ा ऑर्डरिंग थ्रू अली एक्सप्रेस. मगर सेम चीज़ आप खुद इंस्टॉल करने जाओगे लोकल स्टिकर शॉप में तो मेरे ख्याल से 150 से 200 रुपये तो चार्ज कर लेगा इतना सा स्टेप इंस्टॉल करने में. सो वाई वेस्ट सच अ मनी? इट्स बेटर डू इट बाय योर ओन. एनी हाउ, इफ यू लाइक दिस वीडियो डोंट फॉरगेट टू हिट दैट लाइक बटन, शेयर विथ योर फ्रेंड और एनी ऑफ द फोरम इफ यू वॉन्ट. इफ यू हैवंट सब्सक्राइब टू अवर चैनल देन आई विल सजेस्ट यू प्लीज डू सब्सक्राइब टू अवर चैनल बिकॉज ऑन अवर चैनल वी डू सच काइंड ऑफ स्टफ रेगुलरली एंड राइट टू. So do subscribe to our channel. So this is Sagar signing off. Bye bye.